नाउ वी विल सी द प्रैक्टिकल। अब हम देखेंगे किस तरह से डीसी मोटर रोटेट होता है। इन प्रीवियस वीडियो आई हैव एक्सप्लेन द डिटेल थ्योरी ऑफ डीसी मोटर एज वेल एज सम इंट्रोडक्शन ऑफ एसी मोटर। मैंने पिछले वीडियो में एसी मोटर और डीसी मोटर का इंट्रोडक्शन बताया, जिसमें डीसी मोटर की कंप्लीट डिटेल बताई, उसकी कंस्ट्रक्शन, उसकी वर्किंग बताई है। तो मेरे स्टूडेंट से सजेशन है, दे विल फर्स्ट सी द थियोरिटिकल पार्ट, बिकॉज थ्योरी इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। आफ्टर दैट दे कैन इजिली अंडरस्टैंड, उसके बाद आप आराम से समझ सकते हो ये प्रैक्टिकल पार्ट, अदरवाइज एज पर योर विश जैसा आप चाहो। और ये सीरीज ऑफ वीडियो है जिसमें प्रैक्टिकली और थ्योरेटिकली सारे टॉपिक्स में मेंशन करते आ रहा हूँ, ओके, मैग्नेटिज्म चैप्टर का। नाउ सी द प्रैक्टिकल, ओके, हियर यू कैन सी साउथ पोल एंड नॉर्थ पोल, ओके, दिस वन नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल, ओके। नाउ इन दिस आर्मेचर इज कैप्ट, आर्मेचर ऑल ऑफ यू नो, एंड आर्मेचर दिस इज वन एंड कनेक्टेड विथ this is splitting, one is connected with this is splitting, and after that there is a connected with positive and negative supply, जैसा कि हम मोटर में करते हैं, okay? DC motor DC पे ही वर्क करेगा, तो यहाँ बैटरी, all battery are the source of DC, DC generator से भी जनरेट की जा सकती है और बैटरी से भी, but AC generated by generator only, ये आप पता है। और जितनी बैटरी सोर्स हैं वो सारा DC generator सोर्स है, चाहे वो बड़ी बैटरी या छोटी सी बैटरी, no matter. And all electronics component work only on DC. Now, see here, when I will click on magnetic field, see magnetic field generated now means north to south, and here is the coil that is conductor. Now you can see here the magnetic field deform, magnetic field disturb कर रहे हैं. Here you can see the magnetic line is in this way. Why? Due to this coil. ये डिस्टर्ब होगी, हियर यू कैन ऑल्सो सी इन दिस वे डिस्टर्ब। नाउ आई विल क्लिक ऑन करेंट, सो हियर यू कैन सी द डायरेक्शन ऑफ करेंट विल बी देयर व्हेन आई क्लिक ऑन करेंट, सी नाउ करेंट इज दिस साइड, हियर ऑन द स्क्रीन यू कैन सी द करेंट इज इनवर्ड दिस साइड एंड आउटवर्ड दिस साइड, पॉजिटिव टू नेगेटिव इज कमिंग। नाउ विच व्हाट शुड बी द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, सो करेंट इज इन दिस वे, ओके, इन साइड magnetic field this side, then applying flame in left hand rule, the force must be this is downside. Now when I will click on force, you can see here, and here force must be upside. So now I am clicking so that you can see the direction of force also by using flame in left hand rule, and this force is called Lorentz force. So ye maine click kiya, now you can see the direction of force that is on the screen by given by red arrow. Now see, I will start to click over run, okay. So here I will click over run. See, now when I click over run, what will happen? You can see continuously split ring, this split ring and this split ring changing the direction continuously. One this side, again second time this side. And between changing the direction, you can see at this portion, these are not in contact with carbon, these are carbon rust, this one and this one. ये कार्बन रस है, जब ये बीच में पहुंच रही है तो इस किसी भी कांटेक्ट में नहीं रहती, ना इस कार्बन रस के कांटेक्ट में, ना इस कार्बन रस के कांटेक्ट में, बट एज यू नो द लॉ ऑफ इनर्सिया अकॉर्डिंग टू फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, ओके, ये मोशन में रहती है, इनर्सिया ऑफ मोशन में, तो इमीडिएटली दूसरे से कनेक्ट हो जाती है, फिर से इसको सप्लाई मिलने लगती है, सेकेंड रिंग भी ऑल्सो कनेक्ट हो जाती है इससे, तो अगेन एंड अगेन सप्लाई मिलती है, डिसकंटिन्यूस कंटिन्यूस, और ये रोटेट होती रहती है। सो हियर in this way you can see changing the position continuously, p q q p in this way, and here also you can see the direction of current also changing every time. See here, at this time inward, at this time again see this side outward, okay, see again this side inward, again this side come here outward, this side inward, see this side when it will reach outward. So in this way direction of current is also changing reversal, and that is due to this commutator segment, इसी को हम split ring का नाम देते हैं। So in this way continuous process is going on, इसको मैं एक और simple तरीके से भी दिखाना चाहूंगा practical को। See this is simple version, okay, here magnetic field I will create, magnetic field, see by clicking here magnetic field, okay, north to south current, okay, I created force, direction of force, now run, see again
you can see on the screen, but it is easy way to understand compared to previous one. उसमें भी कोई डिफिकल्ट नहीं था. यहाँ पे देखो, अगेन एंड अगेन दीज आर द कार्बन बसेस कनेक्टेड बैटरी सप्लाई पॉजिटिव नेगेटिव एंड दे आर कनेक्ट विथ स्प्लिट रिंग्स एंड स्प्लिट रिंग कंटिन्यूसली चेंजिंग द पोजिशन. बाय चेंजिंग पोजिशन करेंट रिवर्सल ऑल्सो टेक प्लेस एंड वेन करेंट रिवर्सल टेक प्लेस द डायरेक्शन ऑफ फोर्स विल ऑल्सो चेंज एंड वी कैन फाइंड द डायरेक्शन. हेयर यू कैन सी डायरेक्शन ऑफ फोर्स हेयर एंड हेयर फोकस हेयर एंड हेयर डायरेक्शन ऑफ फोर्स ऑलवेज चेंज करेंट बाय बिकॉज करेंट डायरेक्शन ऑलवेज चेंज एंड ड्यू टू दिस रोटेशन. ओके, व्हेन दिस स्प्लिट रिंग इज इन दिस पोजीशन, इस पोजीशन में भी आ रही है, आप ध्यान से देखना. नाउ एट दैट टाइम नाइदर कॉन्टेक्ट विद दिस ब्रश नॉर कॉन्टेक्ट विद दिस ब्रश, उस समय कोई सप्लाई नहीं जाती, लेकिन ये मोशन में रहती है और इन दोनों के कॉन्टेक्ट के बीच की जगह बहुत कम होती है, तो अगेन कॉन्टेक्ट में आ जाती है इस कार्बन ब्रश के, फिर से सप्लाई मिलने लगती है, फिर से रोटेट होती है, फिर से सप्लाई डिस्कनेक्ट होती है, फिर से इसमें कॉन्टेक्ट में आती है, फिर से रोटेट होती है. कंटिन्यूस प्रोसेस चलता रहता है जब तक कि आप उसमें बैटरी सप्लाई पावर सप्लाई दे रहे हो. तो आई होप आपको थ्योरी एज वेल एज प्रैक्टिकल भी आपको क्लियर हो गया होगा. ओके, थैंक यू वेरी मच.